ভোটে জেতার আগে তিনি বলেছিলেন বর্ধমান দুর্গাপুর লোকসভায় যে সমস্ত পড়ে থাকা কাজ রয়েছে তা যত তাড়াতাড়ি সম্ভব আমি ভোটে জেতার পর সেগুলিকে সাধারণ মানুষের চাহিদা মতো যাতে তাড়াতাড়ি মেটানো যায় তাই মানুষের ডাকে সাড়া দিয়ে আজ মাননীয় সাংসদ কীর্তি আজাদ মহাশয় ভাষাপুল পরিদর্শনে যান এবং সেখানে গিয়ে সাধারণ মানুষের সাথে কথা বলেন সাধারণ মানুষের চাহিদা অনুযায়ী সেখানে নির্মাণ সম্ভব হলে সেটি যাতে সাথে হয় সেই ব্যাপারটি তিনি দেখবেন বলেও আশ্বস্ত করেন এলাকার সাধারণ মানুষকে বর্ধমান লোকসভা কেন্দ্রের সাংসদ সকাল থেকে রাত পর্যন্ত সাধারণ মানুষের কাজের জন্য ছুটে বেড়াচ্ছেন বর্ধমান থেকে দুর্গাপুর সাংসদ কীর্তি আজাদ इसका टेंडर हो गया काम चालू हो गया वो सब हुआ हमारे आने से पहले का लेकिन यहाँ लोग का यह आवश्यकता था कि अंडर पास बन जाए लोगों के लिए आने जाने के लिए बन जाए तो बड़ी प्रसन्नता की बात है ऐसे ही तेजगंज में था तो हमको जब बताया गया तो हमने सब कुछ हो गया जब एक बार नक्शा अच्छा बन जाता डिजाइन बन जाता है पैसा हो जाता तो फिर दोबारा कुछ करता नहीं लेकिन हमारा तरीका है कि अगर कुछ बनने का संभावना है तो यहां पर हम बनाएंगे उसमें हमारे हमारा पश्चिम बंगाल के सरकार का लोग आएगा पीडब्ल्यू का बड़ा इंजीनियर आएगा एनएचए का राष्ट्रीय राजमार्ग का बड़ा इंजीनियर आएगा दोनों मिलकर के देखेगा अगर यहां संभावना बनाने का होगा तो जरूर बनेगा अगर हम मेरे समय में ये हो रहा होता हम और उस समय एमपी होता तो हम ये देखता कि पहले यहां पर अंडरपास बनता उसके बाद कुछ और बनता तो अभी हम लोगों को थोड़ा देखना पड़ेगा अगर वो नहीं हो पाएगा तो फिर एक ऊपर से हम लोग रैंप के साथ में देंगे जिसमें टोटो भी चला जाएगा ऑटो भी चला जाएगा आपका स्कूटर भी चला जाएगा मोटरसाइकिल भी चला जाएगा लेकिन हम लोग पहला हमारा प्रयास है कि यहाँ पर अंडरपास बनना चाहिए ये हम लोग कोशिश कर रहा है हमारे होने से पहले हो गया था अगर हमारे होने के समय में होता तो हम जरूर बनवा देते ठीक है लेकिन प्रयास हमारा रहेगा क्या ना जरूर ठीक है सर थैंक यू अल्लाह हाफिज रिपोर्ट आनंद बाता